दोस्तों, बर्ड की मधुर आवाज़ सुन के हमारा दिल खुश हो जाता है। पर इस दुनिया में कुछ ऐसे बर्ड्स भी हैं जिनके पाव आपको हैरान कर सकते हैं। फर्स्ट है लायर बर्ड। लायर बर्ड दुनिया के सबसे सुंदर बर्ड्स में से एक है, जो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में ही दिखता है। यह बर्ड कॉपी करने में बहुत माहिर होता है। ये दूसरे बर्ड्स के गाने, कुत्ते के भौंकने की या फिर कार के हॉर्न की आवाज़ की भी कॉपी कर सकता है। दूसरा है हुडेहू पिटोहुई। ये दुनिया के ऐसा बर्ड है जो बहुत ही जहरीला है। इस बर्ड के स्किन, विंग्स और टिश्यूज में प्रेक्टाटॉक्सिक नामक एक खतरनाक जहर पाया जाता है। अगर ये बर्ड किसी काट ले तो बॉडी पैरालाइज होने के साथ डेथ हो सकती है। सब्सक्राइब फॉर मोर सच लाइक वीडियो, पूजा से विज्ञान तक।